वो 2014 में लॉन्च हुआ था और उस टाइम JBL और सोनी जैसे बड़े ब्रांड्स इंडियन मार्केट ऑलरेडी रूल कर रहे थे। फिर अमन गुप्ता ने ऐसा क्या किया कि सिर्फ 6 साल में वो इंडियन मार्केट रूल करने लग गया। अमन गुप्ता 2012 और 2013 में JBL के साथ काम कर रहे थे एज अ सेल्स मैनेजर। तब उन्होंने नोटिस किया कि इंडिया में ऐसे प्रोडक्ट्स की कमी है जो कि काफी सस्ते हो, काफी लंबे टाइम तक चले और साथ ही कस्टमर को यूज करते वक्त रॉयल फील करवाए। बस उन्होंने ऐसे प्रोडक्ट्स बनाना स्टार्ट कर दिया जो कि दिखने में बहुत ही स्टैंडर्ड थे, काफी लंबे टाइम तक लोग यूज कर सके और साथ ही प्रोडक्ट पॉकेट फ्रेंडली भी रहे। और आज पोर्ट इंडिया में जो बड़े बड़े ब्रांड सालों से रूल कर रहे थे उनको पीछे छोड़ चुका है।